एक भैंस से एक महीने में कितने रुपए कमा सकते हो। हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त संकेत। आज हम बात करेंगे एक भैंस से एक महीने में कितने रुपए कमा सकते हो। चलिए मैं आपको आज एग्जैक्ट हिसाब बताता हूँ। एक हेल्दी भैंस 8 से 10 लीटर दूध देती है, जिसका रेट अगर हम 65 रुपये मान के चलते तो महीने का 18 से 20 हज़ार रुपये होता है। खाना खर्चा दाना पानी का हम 6 से 7 हज़ार रुपये हटा देते हैं तो महीने के बचते हैं 12 हज़ार रुपये। एक भैंस इक्वल टू एक साइड बिजनेस। ऐसे ही आपको ज्ञान वाली वीडियो चाहिए तो मेरे को सब्सक्राइब करो और मेरे साथ बने रहो। मैं डेली आपको एक ना एक ऐसी वीडियो दूंगा जिससे आपकी नॉलेज में इम्प्रूवमेंट होगा।